आज मेरा नूडल्स खाने का बहुत दिल था, लेकिन किचन में गर्मी कुछ अलग ही लेवल की थी। मेरी भूख ने मुझे हौसला दिया और मैं पहुंच गई किचन। आते हुए बहन ने बहुत टिप्स दी कि मसाला कम डालना, पानी ज्यादा डालना, ब्ला ब्ला, लेकिन मैंने उसकी एक नहीं सुनी। मैंने बस अपने दिल की सुनी। वैसे भी पेट के मामले में किसी की नहीं सुननी चाहिए। मेरी तरफ से आपको एक फ्री एडवाइस है, इसके मैं आपसे कोई पैसे नहीं मांग रही। हाँ, दिल करे तो लाइक जरूर कर देना। इतनी गर्मी और मेहनत के बाद जब नूडल्स रेडी हुए, लग रहा था जैसे दुनिया की सबसे बड़ी जीत हासिल कर ली। फ्रीजर में फ्रोजन डम्पलिंग्स पड़ी थी, साथ उनको भी स्टीम किया और एग्स भी बॉईल की, क्योंकि आपकी बाजी हमेशा ही कुछ एक्स्ट्रा करती है। इनका टेस्ट मेरी भूख को बहुत पसंद आया। बहन को तो आना ही था। तो अगर आप भी पेट को खुश करना चाहते हैं, मेरे कहने पे एक बार जरूर ट्राई करें। मजा ना आया तो पैसे वापस। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।